गाइस फाइनली रिलायंस जियो का सेट टॉप बॉक्स की अनबॉक्सिंग और रिव्यू का एक वीडियो सामने आया है। ये पोस्ट हुआ है डीटीएच प्रजेश जी हैं उनकी चैनल पे। तो इस वीडियो में मैं आपको फटाफट सारी चीजें समझा देता हूँ। डीटीएच बॉक्स में क्या आएगा, टीवी से कैसे कनेक्ट होगा, और भी बॉक्स है ये अभी सेल के लिए नहीं है, ये सिर्फ अभी टेस्टिंग फेज पे चल रहा है। और ये हमारी जो छत पे डिश लगती है उसी के थ्रू चलेगा, सैटेलाइट बॉक्स के थ्रू। और अब हम देख लेते हैं कि इसके बॉक्स के अंदर हमें क्या क्या मिलता है। तो बॉक्स के अंदर हमें सबसे पहले मिलता है हमको सेट टॉप बॉक्स। इस पे आप देखेंगे तो लेफ्ट साइड पे जो है यूएसबी पोर्ट दिया गया है और राइट साइड पे आपको जियो का लोगो मिल जाएगा। तो अब चलिए अपन देख लेते हैं बॉक्स के पीछे हमें क्या क्या मिलेगा। तो बॉक्स के पीछे सारी ऑर्डिनरी जैसे डीटीएच में पिंस होती हैं वो रहेंगी, एचडीएमआई पोर्ट मिलेगा और इवन इसमें RJ45 पोर्ट दिया गया है। आप इंटरनेट का वायर कनेक्ट करके भी बहुत सारी चीजें इसमें कर सकते हैं। अब हम देखते हैं बॉक्स में इसके अलावा हमें क्या मिलता है। तो एक यूजर मैनुअल मिलता है, इसमें सारी सेटिंग्स दी गई हैं इस बॉक्स की कि कैसे ये ऑपरेट होता है और भी बहुत सारी चीजें हैं। उसके बाद हम बॉक्स में देखेंगे तो हमको मिलेगा जियो का रिमोट। तो ये वो रिमोट कंट्रोल है जिससे ये पूरा बॉक्स जो है जियो का वो कंट्रोल होगा। उसके बाद हम देखेंगे बॉक्स में तो हमको मिलेगा एक अडेप्टर जो इससे कनेक्ट होगा, जिसमें हमें इलेक्ट्रिसिटी इसको देना पड़ेगा, पावर सप्लाई इस अडेप्टर से होगी। और इसके साथ एचडीएमआई का वायर है और बाकी जो ऑर्डिनरी वायर्स होते हैं सारे सेट टॉप बॉक्स के वो सारे हैं। तो चलिए अब अपन फटाफट देख लेते हैं कि ये कैसे टीवी से कनेक्ट होगा और कौन कौन से फंक्शंस हमको मिलेंगे हमारे टीवी में जब हम इसको कनेक्ट कर लेंगे। तो जब ये कनेक्ट हो जाएगा तो इस तरह की लोडिंग स्क्रीन आपको आएगी और आप नीचे अच्छे से देखें तो जियो का सेट टॉप बॉक्स ही कनेक्ट करके रखा हुआ है इनने, और इनकी टीवी पे सारे फंक्शंस मिलेंगे जब ये जियो सेट टॉप बॉक्स ऑन हो जाएगा। तो जैसे ये ऑन हो गया है, टीवी स्टार्ट हो गई है, तो अब हम इसके फंक्शंस देख लेते हैं। तो सबसे पहले फंक्शन आता है इसमें रेडियो गाइड, इसमें रेडियो चला सकते हैं आप। इवन आप अपना वायर कनेक्ट करके इसमें डायरेक्टली टीवी देख सकते हैं, हॉटस्टार वाली चीज भी हो सकती है कैचअप टीवी में। उसके साथ साथ आपको बहुत सारी फंक्शंस मिलेंगे, वेब ऑन टीवी और भी बहुत सारी चीजें हैं जो आपको इसमें मिल जाएंगी। इवन इसमें सबसे अच्छा फीचर जो है वो है कि आप इसमें पेन ड्राइव अटैच कर सकते हैं। आपने देखा होगा कि आगे वाले पोर्ट में एक पेन ड्राइव का पोर्ट दिया गया है, तो उसमें आप पेन ड्राइव अटैच करके आपकी मूवीज डायरेक्टली आपकी टीवी में देख सकते हैं। तो आपको एक डीवीडी प्लेयर की भी जरूरत नहीं है। इसके साथ हम बात करेंगे इसमें चैनल्स कौन कौन सी मिलती है। तो इसमें सारी चैनल्स मिल जाएंगी जो हमको एक ऑर्डिनरी डीटीएच सर्विस में मिल जाती है। इसमें एचडी चैनल्स भी हैं, स्टैंडर्ड चैनल्स भी हैं। और मैं आपको बता दूं कि ये अभी सिर्फ और सिर्फ टेस्टिंग फेज पे चल रहा है। आने वाले 2-3 महीनों में कोई ना कोई ऑफर लॉन्च हो सकता है, कुछ ना कुछ आ सकता है। आप इसका यूजर इंटरफेस देखेंगे तो सेम वही है जो हमारे ऑर्डिनरी जो दूसरी डीटीएच सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं उनमें रहता है कि कौन से टाइम पे कौन सी चैनल प्रोग्राम आएगा। तो वो सारी चीजें इसमें मिल जाएंगी। तो अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं करी तो अभी कर लीजिए, क्योंकि कुछ भी न्यूज आती है जियो सेट टॉप बॉक्स से रिलेटेड तो सबसे पहले आपको वो इन्फॉर्मेशन मिलेगी। तो अगर आपको